Okay, let's begin with the class. So, Ayusha, can you switch off your mic, beta? It's causing a lot of disturbance. Yeah. Okay. Thank you. Okay, so let's quickly revise everything, whatever points we covered in the last class. So the most important thing that we learned in the last class was the characteristic of living organisms, right? We learned about the five characteristics, the five main characteristics. The first one was growth. Second was reproduction. Then the third one was metabolism. Then the fourth one was cellular organization. And the last point and the fifth point that we learned was consciousness. Right, हमने ये पांच पॉइंट्स जो हैं कल डिटेल में डिस्कस किए थे एंड आउट ऑफ दीज फाइव पॉइंट्स आई टोल्ड यू दैट द फर्स्ट टू पॉइंट्स द ग्रोथ एंड द रिप्रोडक्शन दे आर नॉट द डिफाइनिंग फीचर्स दे आर नॉट द डिफाइनिंग फीचर्स बिकॉज दे आर हैविंग सम एक्सेप्शंस राइट वी डिस्कस्ड ऑल द एक्सेप्शंस ऑल्सो हाउएवर मेटाबॉलिज्म सेल्युलर ऑर्गेनाइजेशन एंड कॉन्शियसनेस दीज थ्री दे आर द डिफाइनिंग फीचर्स दे डू नॉट हैव एनी एक्सेप्शंस इन देम राइट सो लेट्स क्विकली गो थ्रू द पॉइंट्स दैट वी डिस्कस्ड यस्टरडे सो आई टोल्ड यू दैट देर आर twin characteristics of growth. There are two characteristics, increase in mass and increase in number, right? Okay, now we discussed that growth, it is not a defining feature. Why? Because there are, you know, the non-living things like mountains, boulders and sand mounds, which are growing because substances are getting deposited on their external surface, right? So there is increase in the body mass happening, but that does not mean that mountains and sand mounds and all, they are living, right? They are still non-living. फिर भी वो non-living ही है. तो ये क्या हो गया? ये एक exception हो गया. And that's the reason that growth, it is not a defining feature. It is not a defining feature. ये जो दो characteristics हैं, increase in mass and increase in number, very important. याद रखनी है. ठीक है. Then I gave you two new terms yesterday in this. One was indeterminate growth, and other was determinate growth. इनडिटर्मिनेट ग्रोथ का क्या मतलब है? प्लांट्स के अंदर जो ग्रोथ होता है दैट इज अकरिंग कॉन्टिन्यूसली थ्रू आउट देयर लाइफ स्पैन, इसके लिए हम जो टर्म यूज करते हैं दैट इज इनडिटर्मिनेट ग्रोथ. एंड इन केस ऑफ एनिमल्स द ग्रोथ इज सीन ओनली अप टू अ सर्टेन स्टेज, सो वी कॉल इट एज डिटर्मिनेट ग्रोथ. Then another very important point that we discussed was that in unicellular organisms, the two terms growth and reproduction, they are synonymous. Obviously, अगर मैं एक बैक्टीरिया का एक कल्चर मीडिया पे ग्रोथ करवाऊंगी, उसका इंक्रीज इन नंबर हो रहा है वहां पे, राइट? वो रिप्रोड्यूस करेगा तभी उसका इंक्रीज इन नंबर होगा. सो यूनिसेल्युलर ऑर्गेनिजम्स के अंदर ग्रोथ एंड रिप्रोडक्शन दे आर सिनोनिमस. हाउएवर इन केस ऑफ हायर प्लांट्स, इन केस ऑफ मल्टी सेल्युलर ऑर्गेनिजम्स, द ग्रोथ एंड रिप्रोडक्शन दे आर एक्सक्लूसिव. Growth and reproduction, they are exclusive events. Alag alag events hote hain, right? So the kind of the growth which is exhibited by the non-living object is by accumulation of material on the surface, and in living organisms, for example humans, the growth is happening from the inside. Intrinsic growth, ये terms भी कल हमने discuss किए थे. Intrinsic growth and non-living objects में कैसी growth हो रही है? Extrinsic growth, right?
तो एक्सट्रिंसिक ग्रोथ हो रही है, सब्सटेंसेस जो हैं दे आर गेटिंग अक्यूमुलेटेड, मटेरियल्स आर गेटिंग अक्यूमुलेटेड ऑन द एक्सटर्नल सर्फेस. तो ये कैसा था, ये एक एक्सेप्शन था. इसी की वजह से ग्रोथ कैन नॉट बी टेकन एज अ डिफाइनिंग प्रॉपर्टी ऑफ लिविंग ऑर्गेनिजम्स. ओके, द नेक्स्ट इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक दैट वी डिस्कस्ड वॉज रिप्रोडक्शन. रिप्रोडक्शन का मतलब जो है वो सबको पता होता है. रिप्रोडक्शन मीन्स प्रोडक्शन ऑफ प्रोजनी पोजेसिंग फीचर्स मोर और लेस सिमिलर टू दोज ऑफ पेरेंट्स. राइट, नाउ रिप्रोडक्शन अगेन वी डिस्कस दैट इट इज नॉट अ डिफाइनिंग फीचर. इट इज नॉट अ डिफाइनिंग फीचर, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट. इट इज नॉट अ डिफाइनिंग फीचर. क्यों नहीं है, क्योंकि इसके पास एक्सेप्शंस जो है वो प्रेजेंट हैं. कौन से एक्सेप्शंस हैं, म्यूल्स हो गया, स्टेराइल वर्कर्स हो गए, स्टेराइल वर्कर बीज हो गए, इनफर्टाइल ह्यूमन कपल्स हो गए. राइट, दे कैन नॉट रिप्रोड्यूस, बट इसका मतलब ये नहीं है कि आप एक इनफर्टाइल ह्यूमन कपल को नॉन लिविंग बोल दोगे. राइट, ऐसा नहीं होता है. सो दीज आर वॉट, these are the exception. तो यहाँ पे क्योंकि exceptions present है हमारे पास, reproduction it is not a defining feature. Okay, now reproduction के दो types हम लोगों ने कल discuss किए थे. First is sexual reproduction and the other one was asexual reproduction. We discussed various points about sexual and asexual reproduction. Like sexual reproduction, it is a biparental process, two parents are involved, and in case of asexual reproduction it is a uniparental process, one parent will give rise to the offsprings. Right, asexual reproduction mein variation hame bilkul bhi dekhne nahi milta hai, hai na. Jo offsprings bante hain wo identical hote hain parents ke, and sexual reproduction mein hame variation milta hai. Right, then sexual reproduction mein humne baat kari thi gametes ki, मेल गैमीट फीमेल गैमीट, फिर उसके बाद उनका फ्यूजन होता है जिसको हम फर्टिलाइजेशन कहते हैं. राइट, सो द फॉर्मेशन ऑफ द गैमीट्स, द फ्यूजन ऑफ द गैमीट्स, दैट इज द फर्टिलाइजेशन, एंड देन उसके बाद जाइगोट का फॉर्म होना. ये सब कहाँ पे आता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में. एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में ये सब इवेंट्स नहीं होते हैं. Right, then I gave you certain examples of asexual reproduction, like asexual spores. Asexual spores was one of the example that we discussed. Then budding, budding in hydra and yeast. Then another example is fragmentation. Then we also discussed about रीजेनरेशन. रीजेनरेशन में भी मैंने तुम लोगों को बताया था कि एक टर्म होता है ट्रू रीजेनरेशन. ट्रू रीजेनरेशन जो है वो हम लोगों को मिलता है प्लेनेरिया के अंदर. प्लेनेरिया की बॉडी पार्ट्स में अगर कट हो जाती है, चॉप हो जाती है, सो एवरी पार्ट ऑफ द बॉडी विल गिव राइज टू अ न्यू इंडिविजुअल. ठीक है, रीजेनरेशन वैसे हमें देखने को मिलता है लिजर्ड्स के अंदर. लिजर्ड का टेल अगर चॉप ऑफ हो जाता है, कट जाता है, सो इट इज गोइंग टू रीजेनरेट, इट फॉर्म्स बैक अगेन. हाउएवर इन केस ऑफ प्लेनेरिया, प्लेनेरिया में ट्रू रीजेनरेशन शो हो रहा है. यहाँ पे कोई से भी बॉडी पार्ट से पूरा ऑर्गेनिज्म जो है वो बन जाता है. ओके, सो दीज वर द फ्यू एग्जांपल्स दैट वी डिस्कस्ड. राइट, अगेन इट इज सेइंग व्हेन इट कम्स टू यूनिसेल्युलर ऑर्गेनिजम्स लाइक बैक्टीरिया, एल्गे और अमीबा, रिप्रोडक्शन इज सिनोनिमस विद द ग्रोथ, दैट इज इंक्रीज इन द नंबर ऑफ सेल्स. Very important point from your exam point of view. Very, very important. Okay. Then the third characteristic that we discussed was metabolism. Metabolism mein ek bahut important cheez yaad rakhni hai, that it is the sum total of all chemical reactions. Agar humne body ke bahar cell free system mein bhi koi metabolic reaction karwaya, to we cannot say it is a living or a non-living thing. Kyunki metabolism kya hai, sum total, bahut sare chemical reactions jo ho rahe hain unka sum total is metabolism.
तो अगर हमने कोई सेल फ्री सिस्टम में रिएक्शन करवाया है उसको हम लिविंग रिएक्शन बोल सकते हैं, लेकिन हम नहीं बोल सकते कि वो लिविंग है या नॉन लिविंग है. द टर्म दैट वी विल यूज इज लिविंग रिएक्शन. ओके, सो मेटाबॉलिज्म का कोई भी एक्सेप्शन नहीं होता है. दैट्स व्हाई मेटाबॉलिज्म इज अ डिफाइनिंग कैरेक्टरिस्टिक. वेरी इंपॉर्टेंट, डिफाइनिंग कैरेक्टरिस्टिक. ओके, देन द नेक्स्ट इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक फीचर दैट वी डिस्कस्ड वॉज सेल्यूलर ऑर्गेनाइजेशन. यू आर अवेयर दैट सेल इज वॉट? सेल इज द बेसिक यूनिट ऑफ लाइफ. सेल इज द बेसिक यूनिट ऑफ लाइफ. अ यूनिसेल्युलर ऑर्गेनिज्म लाइक अमीबा इज capable of existing independently. यहाँ पे एक बहुत important point हमने discuss किया था that anything less than a complete structure of cell, less than a complete structure of cell does not ensure independent living. Very important point. Does not ensure independent living. Very important. कोई भी anything which is less than a complete structure of cell वो exist नहीं कर पाएगी independently. Amoeba, paramecium जो unicellular organisms हैं, they are a complete structure of the cell. That's why they have the capability to exist independently. And that is the reason cellular organization of the body is the defining feature of all life forms. Okay, lastly, we discussed about consciousness. Consciousness, again, very important. Consciousness is also a defining feature. Living organisms, they have the ability to sense their surroundings or environment, whatever the changes are happening, you know, whatever the stimuli that is there in their environment, be it physical, chemical, or biological, they are able to respond to it. Be it a very simple prokaryote or a eukaryote, plants, animals, sab log consciousness jo hai wo show karte hain without any exception. That's why consciousness is a defining feature of life. Okay, human beings ke andar ek higher level of consciousness hota hai, zyada acche se jo hai wo human beings respond karte hain, usko hum bolte hain self consciousness. So self consciousness is characteristic for human beings because we are very advanced, highly developed. So ek higher level of consciousness jo hai wo present hai jisko bolte hain self consciousness. Okay, so these are the 5 points, very very important part of your chapter. Okay, then we discussed that there is a huge biodiversity. There are billions and millions of plants and animals. And, you know, agar hame unki study karni ho, to hum log wo study kaise karenge? To us study ke liye hum log unko classify karte hain, right? So in that procedure comes taxonomy. What is taxonomy? It is the study of principles and procedures of classification. What all steps are to be followed for classification? What are the principles? ये सब कहाँ पे आता है? Taxonomy के अंदर आता है. तो taxonomy में सबसे पहले identification आता है. Organism is recognized from other already known organism. अगर हमने कोई नया organism जो है, हमें ऐसा लगता है हमने कोई नया organism discover किया है, तो हम उसकी जो characteristics हैं या उसकी जो features हैं वो हम लोग दूसरे ऑर्गेनिज्म से थोड़े कंपेयर करेंगे एंड उसको एक पर्टिकुलर टैक्सोनॉमिक ग्रुप अभी हम आगे पढ़ेंगे आज के क्लास में. ओके, तो हम लोग उसको एक पर्टिकुलर टैक्सोनॉमिक ग्रुप जो है वो असाइन कर सकते हैं दूसरे कोई ऑलरेडी नोन ऑर्गेनिज्म से कंपेयर करके. ठीक है, अब हमने आइडेंटिफाई कर लिया है. ठीक है, देन नेक्स्ट स्टेप इज नोमेनक्लेचर. नोमेनक्लेचर इज नामकरण. अब हमें उसको नेमिंग करना है, उसको हमें एक नेम देना है, राइट? तो
नेम हम लोग कैसे देंगे? अकॉर्डिंग टू द रूल्स. देर आर सर्टेन सेट ऑफ रूल्स विच अगेन वी विल बी डिस्कसिंग. तो नेमिंग उन रूल्स के अकॉर्डिंग होना चाहिए. एंड देन वंस द नेमिंग इज डन, वी विल डू द क्लासिफिकेशन, ग्रुपिंग ऑफ द ऑर्गेनिजम्स ऑन द बेसिस ऑफ सम ऑब्जर्वेबल कैरेक्टरिस्टिक्स, सिमिलैरिटीज एंड डिससिमिलैरिटीज के बेसिस पे हम लोग उनको डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप्स में जो है वो क्लासिफाई कर सकते हैं. ठीक है. एंड देन लास्ट पॉइंट इज अफिनिटी, study of interrelationship between the living organisms. ठीक है, taxonomy पढ़ा था. taxonomy के बाद एक हमने term पढ़ा था systematics, right? systematics. taxonomy और systematics में जो difference था वो था evolution का. सिस्टमैटिक्स हमें एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप भी देता है कि क्या ये ऑर्गेनिज्म यहाँ से इवॉल्व हुआ है, यहाँ से डेवलप हुआ है. तो सिस्टमैटिक्स में भी एक ओल्ड सिस्टमैटिक्स है, एक न्यू सिस्टमैटिक्स है या नियो सिस्टमैटिक्स है. ओल्ड सिस्टमैटिक्स में सिर्फ मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स को जो है वो कंसिडर करा गया था. मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स मतलब एक्सटर्नल अपियरेंस, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट. It means external appearance, okay? And neo systematics जब आया तो उसमें बोला गया कि आप evolutionary relationship establish करो, लेकिन external features, internal features, structure of the cell, the developmental process include everything. तो यहाँ पे in case of old systematics only morphological characteristics were considered, and in case of new systematics or neo systematics everything was taken care of. ठीक है, nomenclature very important part. अब nomenclature का मैंने significance last कल जो है वो discuss किया था कि nomenclature देना क्यों जरूरी है, ताकि जो है वो confusion ना हो. अगर दो scientists study करना चाहें, बहुत दूर बैठे हैं एक दूसरे से, and उनके native language में किसी भी पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म का नाम जो है वो अलग अलग है, फिर भी वो लोग आराम से जो है वो स्टडी कर सके, क्योंकि उनके पास एक कॉमन नेम होगा, एक साइंटिफिक नेम होगा, राइट? सो नोमेनक्लेचर इसीलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. ठीक है, इन ऑर्डर टू फैसिलिटेट द स्टडी नंबर ऑफ साइंटिस्ट हैव एस्टैब्लिश्ड प्रोसीजर्स टू असाइन अ साइंटिफिक नेम to each known organism. A scientific name has been assigned. So plants ke liye, now obviously scientific name dene ke liye there are certain sets of rules and regulations that were made. So ye sab jo principles the, rules and regulations the, plants ke liye likhe gaye hain International Code of Botanical Nomenclature mein, और एनिमल्स के लिए लिखे गए हैं इंटरनेशनल कोड ऑफ जूलॉजिकल नोमेनक्लेचर. ओके, एनिमल्स के लिए लिखे गए हैं इंटरनेशनल कोड ऑफ जूलॉजिकल नोमेनक्लेचर में. एकता, कैन यू हियर मी बेटा? एकता, कैन यू हियर मी? हेलो, आई एम अ टीचर. या, यू कैन हियर मी? हेलो, ओके मैम, ओके. ओके, सो एनिमल्स की नेमिंग के लिए, एनिमल्स के नोमेनक्लेचर के लिए जो रूल्स थे, देवर रिटन इन इंटरनेशनल कोड ऑफ जूलॉजिकल नोमेनक्लेचर. ओके, नाउ द साइंटिफिक नेम्स इंश्योर दैट ईच ऑर्गेनिज्म हैज ओनली वन नेम. यस, ऑब्वियसली हर ऑर्गेनिज्म का जो है वो एक ही नाम होना चाहिए. डिस्क्रिप्शन ऑफ एनी ऑर्गेनिज्म शुड इनेबल द पीपल टू अराइव एट द सेम नेम. साइंटिफिक नेम का यही इंपॉर्टेंस है, राइट? देन दे ऑल्सो इंश्योर दैट सच अ नेम हैज नॉट बीन यूज्ड फॉर एनी अदर ऑर्गेनिज्म. ऑब्वियसली डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स के लिए डिफरेंट साइंटिफिक नेम्स देंगे, ताकि कोई कंफ्यूजन ना हो, राइट? नाउ
I told you that there are certain sets of rules, okay? And we also discussed about binomial nomenclature, right? We discussed about binomial nomenclature. By here, the term by here means two, right? The term by here means two. So basically, agar main ek particular organism ka scientific name likhungi, that means uske scientific name ke do parts honge. Each name has two components. The first one is the generic name and the second one is the specific epithet. Hum logon ne kuch examples discuss kare the. Dekho yahan pe ek example likha hua hai, Mangifera indica. Mangifera indica, it is the scientific name for mango. ठीक है, मैंगो का साइंटिफिक नेम होता है. तो बाइनोमियल नॉमिनक्लेचर के अकॉर्डिंग क्या हुआ, मैंगो के साइंटिफिक नेम में दो कंपोनेंट्स हैं. ठीक है, इट इज हैविंग टू कंपोनेंट्स. पहला वाला जो है वो जेनेरिक नेम बता रहा है या जीनस का नाम बता रहा है. अभी हम डिस्कस करेंगे जीनस क्या होता है, स्पीशीज क्या होता है इन द कमिंग अप स्लाइड्स. ओके, तो साइंटिफिक नेम यहाँ पे क्या बता रहा है, Mangifera, जो फर्स्ट पार्ट है, फर्स्ट पार्ट ऑफ द साइंटिफिक नेम, इट इज टेलिंग अस दैट दिस इज द जीनस. एंड सेकेंड पार्ट दैट इज इंडिका, वो हमें क्या बता रहा है, स्पीशीज बता रहा है. ओके, स्पीशीज बता रहा है या स्पेसिफिक एपिथेट भी बोल सकते हैं, स्पेसिफिक एपिथेट. ओके, सो याद रखना है बाइनोमियल नॉमिनक्लेचर मतलब साइंटिफिक नेम के जो है वो दो पार्ट्स होंगे. पहला पार्ट जीनस नेम है एंड सेकंड पार्ट जो है वो स्पीशीज का नाम है. नाउ एज वी डिस्कस, देर आर सर्टेन रूल्स एंड रेगुलेशंस, देर आर सर्टेन रूल्स एंड रेगुलेशंस विच आर टू बी फॉलोड वाइल अ पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म. जब भी हम कोई पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म को नाम दे रहे हैं तो कुछ रूल्स हैं जो फॉलो करने हैं. देखो, फर्स्ट पॉइंट इज क्लियर, नेम ऑफ एनी स्पीशीज कंसिस्ट ऑफ टू कंपोनेंट्स और वर्ड्स. फर्स्ट इज जेनेरिक नेम, नेम ऑफ द जीनस, एंड सेकेंड इज स्पेसिफिक नेम, नेम ऑफ स्पीशीज. इन प्लांट नोमेनक्लेचर ICBN, प्लांट नोमेनक्लेचर हमने देखा ICBN में ही उसके रूल्स लिखे थे. टोटोनिम्स आर नॉट वैलिड. टोटोनिम्स क्या होते हैं, जैसे यहाँ पे देखो एग्जाम्पल, देखो मैंजीफेरा, मैंजीफेरा जीनस नेम और स्पीशीज नेम सेम है, इसको टोटोनिम्स बोलते हैं. तो प्लांट्स के अंदर जब हम प्लांट्स की नेमिंग करते हैं तब ये अलाउड नहीं है, हम जीनस और स्पीशीज का नाम जो है वो सेम नहीं रख सकते हैं. दिस इज फॉर प्लांट्स. हाउएवर टोटोनिम्स दे आर वैलिड इन एनिमल नॉमिनक्लेचर. एनिमल नॉमिनक्लेचर में जो है वो वैलिड है. एग्जाम्पल देती हूँ मैं तुम्हें, नाजा, नाजा कोबरा का साइंटिफिक नेम है. ठीक है, तो देखो यहाँ पे जीनस नेम और स्पीशीज नेम, this is what, this is genus name and this is species name, same hai. Matlab animal nomenclature mein jo totonyms hote hain wo valid hai, lekin plants ke andar totonyms mangifera, mangifera ye valid nahi hai. First rule. Second, the first letter of the generic name, yahan pe dekho mangifera indica pe aao. फर्स्ट लेटर, ये जीनस या जेनेरिक नेम है, इसका जो फर्स्ट लेटर है दैट विल बी इन कैपिटल, और जो स्पीशीज का फर्स्ट लेटर है दैट विल बी इन स्मॉल लेटर. देखो, फर्स्ट लेटर ऑफ जेनेरिक नेम शुड बी इन अ कैपिटल लेटर एंड द फर्स्ट लेटर ऑफ स्पेसिफिक एपिथेट शुड बी इन स्मॉल लेटर. मैंजीफेरा इंडिका, मैंजीफेरा जीनस नेम, इसका फर्स्ट लेटर जो है वो कैपिटल है और इंडिका, इंडिका का जो फर्स्ट लेटर है वो स्मॉल है. क्लियर? क्विकली टेक अ स्क्रीनशॉट बेटा, देन आई विल मूव फॉरवर्ड. And show me a thumbs up when you're done taking the screenshot. Yes, Kritika has taken. Ayushi, have you taken? Yes, ma'am. Okay. Now I'm moving forward. More rules of the naming. Hmm.
So now the next rule of naming is when written with free hand or typed, generic name and specific epithet should be separately underlined. अगर मैं free hand से लिख रही हूँ, जैसे मैंने लिखा Mangifera indica, तो मुझे इन दोनों वर्ड्स को सेपरेटली अंडरलाइन करना पड़ेगा. ओके, दिस इज ऑल्सो वन ऑफ द रूल. बट ड्यूरिंग प्रिंटिंग द नेम शुड बी इन इटैलिक्स. जब हम प्रिंट करेंगे तो हमें उसको इटैलिक्स में चेंज करना पड़ेगा. ओके, देन नेक्स्ट रूल इज नेम ऑफ द साइंटिस्ट. जिसने साइंटिफिक नेम दिया है उस पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म को, इट शुड बी रिटन इन शॉर्ट आफ्टर द स्पेसिफिक नेम. जैसे Mangifera indica Linnaeus, Linnaeus ने इसको नाम दिया था, तो Linnaeus का हमने शॉर्ट फॉर्म ले लिया LINN और इसको नाम के आगे लिख दिया. Now, name of the scientist should be neither underlined nor written in italics, but written in Roman letters. तो जो rules हम follow कर रहे थे कि अगर हम free hand से लिख रहे हैं तो हमें scientific name को जो है वो underline करना पड़ेगा, लेकिन जब scientist के name की बात आती है तो हमें उसको simple Roman letters में लिखना है. We don't have to underline it, we don't have to write it in italics. Then very important point, the last rule, very important rule, the scientific names, they should be derived from Latin or Greek languages because they are dead languages. Dead languages ka kya matlab hai? Now there are no changes happening in these languages. इन लैंग्वेज में कोई भी चेंजेस नहीं हो रहे हैं. दैट्स व्हाई साइंटिफिक नेम्स जो है दे आर डिराइव्ड फ्रॉम लैटिन और ग्रीक लैंग्वेज. वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट. ओके, सो ऑल दीज रूल्स ऑफ बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर, अगेन वेरी इंपॉर्टेंट फ्रॉम योर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू. ओके, सो टेक अ स्क्रीनशॉट ऑफ दिस स्लाइड एंड देन आई विल मूव फॉरवर्ड. डन. Okay. Next. Okay. Now the next part is the taxonomic categories, right? We have been talking a lot about classification, कैसे organisms को जो है वो classify किया जाता है, right? So based on the characteristics, all the living organisms can be classified into different taxa. ये सब क्या है? Kingdom, phylum, class, order. These are the different taxonomic categories, different taxa. And this process of classification is called as taxonomy. Taxonomy का definition हमने पहले देखा है, right? So now what are we doing? We are classifying the organisms. Now you have to understand that this process of classification data, it is not very simple. Single step procedure नहीं है. ओके, बहुत सारे स्टेप्स हैं. एक हायरार्की है जो हमें पता होनी चाहिए, जिसके बारे में हमें नॉलेज होना चाहिए. ओके, सो क्लासिफिकेशन इट इज नॉट अ सिंगल स्टेप प्रोसीजर. एक पर्टिकुलर हायरार्की जो है वो इन्वॉल्वड है. यहाँ पे देखो, स्पीशीज, स्पीशीज से जीनस, जीनस से फैमिली, फैमिली से ऑर्डर. तो एक हायरार्की बन रही है, राइट? एंड दिस ईच स्टेप of this hierarchy, it represents a rank or a category. Rank or category. Each step, ये क्या है? ये पूरा एक hierarchy है. इसको हम taxonomic hierarchy बोलते हैं, ठीक है? टैक्सोनॉमिक हायरार्की बोलते हैं. एंड ये जो ईच स्टेप ऑफ हायरार्की है, इसको हम टैक्सोनॉमिक रैंक या टैक्सोनॉमिक कैटेगरी बोल देंगे, ठीक है? तो याद रखना, क्लासिफिकेशन का प्रोसेस, इट इज नॉट अ सिंगल स्टेप प्रोसेस. बहुत सारे स्टेप्स हैं जो इन्वॉल्व होते हैं. सो क्लासिफिकेशन, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट. क्लासिफिकेशन इज नॉट अ सिंगल स्टेप प्रोसेस बट इन्वॉल्व्स hierarchy of steps in which each steps represents a rank or category.
Since the category is a part of overall taxonomic arrangement, it is called taxonomic category. And all these categories together, they are forming taxonomic hierarchy. They are forming taxonomic hierarchy. अब ये जो टैक्सोनॉमिक हायरार्की के कैटेगरीज हैं, ये तुम्हें सीक्वेंस में याद होने चाहिए, ठीक है? तो मैं एक न्यूमोनिक बनाती हूँ. I will tell you one mnemonic, ठीक है? You can remember it with the help of that. देखो, न्यूमोनिक है. न्यूमोनिक मतलब आई होप एवरीबडी अंडरस्टैंड, राइट? हम लोग कुछ शॉर्ट ट्रिक्स जो है यूज करते हैं टू मेमोराइज सच थिंग्स. तो देखो, एक न्यूमोनिक है King Peter can order 5 good soups. ठीक है, अगर ये स्टेटमेंट याद रहेगा तो तुम्हें जो भी टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज हैं ये सब सीक्वेंस में याद रहने वाली है. देखो, किंग का क्या मतलब है? किंग का हमने के लिया. के क्या बताता है हमें? किंगडम. ओके, पीटर का हमने पी उठाया. पी हमें क्या बताता है? फाइलम. ठीक है, और फाइलम के लिए ही हम एक दूसरा टर्म यूज करते हैं, डिविजन, जो हम प्लांट क्लासिफिकेशन में यूज करते हैं. इसको हम प्लांट्स में यूज करेंगे. ठीक है, देन किंग पीटर हो गया. कैन का सी उठाया तो हमें क्या मिलेगा? क्लास. ऑर्डर का ओ उठाया तो ऑर्डर ही है, राइट? इजी टू लर्न, ऑर्डर. देन 5 का एफ उठाया तो हमें मिलेगा फैमिली. गुड का जी उठाया तो हमें मिला जीनस. सूप्स का एस उठाया तो हमें मिला स्पीशीज. ठीक है, यहां तक क्लियर है? थम्स अप दिखा दो. ओके, यस मैम. यस, ओके. सो दिस न्यूमोनिक इज वेरी इंपॉर्टेंट. तुम लोगों को ये जो सीक्वेंस है ये बाय हार्ट करना है. मैंने न्यूमोनिक दे दिया है, इससे इजीली यू गाइस कैन रिमेम्बर. ठीक है, किंग पीटर कैन ऑर्डर 5 गुड सूप्स. ठीक है, अब स्पीशीज जो होती है बेटा, स्पीशीज यहाँ पे स्मॉलेस्ट टैक्सोनॉमिक कैटेगरी है. स्पीशीज इज द स्मॉलेस्ट टैक्सोनॉमिक कैटेगरी. अब मैंने इसको स्मॉलेस्ट टैक्सोनॉमिक कैटेगरी क्यों बोला? देखो, जब हम जीनस पे मूव करेंगे, जीनस में क्या आ जाएगा? कुछ स्पीशीज जिनके अंदर कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स सिमिलर हैं वो जीनस में आ जाएगी. फिर उसके बाद फैमिली में क्या आ जाएगा? कुछ जीनसेस जिनके अंदर थोड़ी बहुत सिमिलैरिटीज है वो एक फैमिली बना लेंगी. देन कुछ फैमिलीज मिलके जिनके अंदर अगेन कुछ सिमिलैरिटीज है वो ऑर्डर बना लेंगे. ऐसे ही कुछ ऑर्डर्स जिनके अंदर कुछ सिमिलैरिटीज है वो क्लास बना लेंगे. देन कुछ क्लास जिनके अंदर अगेन कुछ सिमिलैरिटीज है वो फाइलम बना लेंगे. एंड कुछ फाइलम मिलके किंगडम बना लेंगे. ठीक है, हम आगे वाले चैप्टर में पढ़ेंगे दैट देयर इज अ 5 किंगडम क्लासिफिकेशन. सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स को 5 किंगडम में बांटा हुआ है. सो दिस इज द हाईएस्ट टैक्सोनॉमिक कैटेगरी. किंगडम जो है वो हाईएस्ट टैक्सोनॉमिक कैटेगरी है एंड स्पीशीज जो है वो स्मॉलेस्ट टैक्सोनॉमिक कैटेगरी है. एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट तुम्हें ध्यान रखना है कि जैसे जैसे मैं स्पीशीज से किंगडम की तरफ मूव करूंगी, एज वी विल मूव फ्रॉम स्पीशीज टुवर्ड्स द किंगडम, एज वी विल मूव फ्रॉम द स्पीशीज टुवर्ड्स द किंगडम, द सिमिलैरिटी The similarities will decrease. अभी हम definitions पढ़ेंगे इनका तो और अच्छे से clear होगा. But देखो, मैंने तुम्हें ये बताया है कि
कुछ जीनसेस जिनके अंदर कुछ सिमिलैरिटीज हैं वो मिलके एक फैमिली बनाएंगे, तो डेफिनेटली जैसे जैसे हम स्पीशीज से आगे बढ़ेंगे, स्पीशीज से मूव करेंगे टुवर्ड्स द किंगडम, द सिमिलैरिटीज विल डिक्रीज. ओके, ये याद रखना है, इट इज़ वेरी इम्पॉर्टेंट. सेम स्पीशीज के ऑर्गेनिजम्स के अंदर सबसे ज़्यादा सिमिलैरिटीज होंगी. जैसे जैसे हम यहाँ से ऊपर बढ़ेंगे, जीनस की तरफ गए, जीनस से फैमिली तक गए, सिमिलैरिटीज जो है वो कम होती जाएंगी. ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो प्लीज, जस्ट अ मिनट. या टेक अ स्क्रीनशॉट ऑफ दिस पेज एंड देन आई विल मूव फॉरवर्ड. Taken? Yes, ma'am. Okay, chalo. I'm moving forward. Yes, now we will discuss these taxonomic categories one by one. Very important. Dekho, species kya hai? Species are the natural population of individuals or group of population which resemble one another in all essential morphological and reproductive characteristics. Jaise humans jo hai wo ek species mein aate hain, right? We are resembling with one another in certain morphological फ्रीली. देखो, स्पीशीज का जो कैरेक्टरिस्टिक पॉइंट होता है वो होता है दैट दीज ऑर्गेनिजम्स, द ऑर्गेनिजम्स विच बिलोंग टू द सेम स्पीशीज, दे शुड बी एबल टू इंटरब्रीड फ्रीली एंड प्रोड्यूस फर्टाइल ऑफ स्प्रिंग. ये organisms are considered to be of same species. Human बहुत ही classic example है. We all belong to the same species, right? Right? तो यहाँ पे क्या key term तुम लोगों को याद रखना है? That they are able to interbreed freely and produce fertile offspring. Very important two keywords. Species का definition commonly exam में पूछा जाता है. ठीक है? Now species के बाद हम लोग नेक्स्ट टैक्सोनॉमिक कैटेगरी पे मूव करते हैं जिसका नाम है जीनस. नाउ आई टोल्ड यू जीनस में क्या आएगा, ग्रुप ऑफ रिलेटेड स्पीशीज विच हैज मोर कैरेक्टर्स इन कॉमन इन कंपैरिजन टू स्पीशीज ऑफ अदर जेनरा. कुछ ऐसे स्पीशीज जिनके अंदर कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स हैं उनको हमने क्या करा, सेम जीनस के अंदर जो है वो डाल दिया. जैसे देखो, लायन, लेपर्ड, टाइगर. लायन का साइंटिफिक नेम होता है पैंथेरा लियो, लेपर्ड का होता है पैंथेरा पार्डस, टाइगर का होता है पैंथेरा टाइग्रिस. तीनों की स्पीशीज जो है वो अलग अलग है. यहाँ पे लियो है, यहाँ पे पार्डस है, यहाँ पे टाइग्रिस है. सब लोगों ने देखा होगा टाइगर, लेपर्ड, लायन अलग अलग दिखते हैं, राइट? मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स अलग है, रिप्रोडक्टिव कैरेक्टरिस्टिक्स अलग होंगे. और एक टाइगर जो है वो टाइगर से ही इंटरब्रीड कर पाएगा और एक ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस करेगा, राइट? तो ये देखो, ये तीनों अलग अलग स्पीशीज के हैं, लेकिन मैंने तुम्हें क्या बोला था कि अगर कुछ ऐसे स्पीशीज हैं जिनके अंदर कुछ कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स हैं तो उनको हमने सेम जीनस में रख दिया. तो लायन, लेपर्ड और टाइगर तीनों को उठाया और सेम जीनस में रख दिया. उस जीनस का नाम क्या है, पैंथेरा, राइट? साइंटिफिक नेम से हम लोग अब अवेयर है. पैंथेरा लियो अगर मैंने लिखा, पैंथेरा लियो अगर मैंने लिखा, तो पैंथेरा हमें क्या बता रहा है, ये बता रहा है हमें जीनस. एंड लियो हमें क्या बता रहा है, लियो हमें बता रहा है स्पीशीज, राइट? तो जीनस में याद रखना है, इट कंप्राइजेस ऑफ ग्रुप ऑफ रिलेटेड स्पीशीज. एग्जाम्पल्स अगर याद रखोगे तो अंडरस्टैंडिंग ज्यादा क्लियर होगी. जीनस नाम आते ही रिकॉल करना कि हाँ, लायन, टाइगर, लेपर्ड का एग्जाम्पल पढ़ा था, तीनों का स्पीशीज अलग है, लेकिन क्योंकि उनके अंदर कुछ कैरेक्टर्स हैं जो सिमिलर हैं, तो हमने उन सबको उठा के सेम जीनस में रख दिया, पैंथेरा में. ठीक है, नेक्स्ट टैक्सोनॉमिक कैटेगरी. नेक्स्ट टैक्सोनॉमिक कैटेगरी इज फैमिली.
Now I told you family में क्या आएगा, it has group of related genera, related genuses जो है वो family के अंदर आ जाएंगे. अब देखो मैंने तुम्हें last slide में बताया था कि जैसे जैसे हम taxonomical hierarchy में ऊपर बढ़ते जाएंगे, species में species से genus पे गए, genus से family पे गए, similarities जो है वो कम होती जाएंगी, राइट? ऑब्वियसली बात है, जितनी ज्यादा सिमिलैरिटी एक सेम स्पीशीज में होगी उतनी ज्यादा सिमिलैरिटी उस दो डिफरेंट स्पीशीज में नहीं होगी, राइट? तो फैमिली इट इज अ ग्रुप ऑफ रिलेटेड जेनेरा विद लेस नंबर ऑफ सिमिलैरिटीज एज कंपेयर्ड टू जीनस. एक जीनस के अंदर डिफरेंट ऑर्गेनिजम्स में जितनी सिमिलैरिटी थी, फैमिली के अंदर उतनी ज्यादा सिमिलैरिटीज नहीं होगी, क्योंकि फैमिली क्या है, नाउ इट इज अ ग्रुप ऑफ रिलेटेड जेनेरा. फ्यू जीनसेस आए और उन्होंने एक फैमिली बना ली, एक परिवार बना लिया. Okay, families, they are characterized on the basis of both vegetative and reproductive features of plant species. जब हम families create करते हैं तो दोनों characteristics, vegetative as well as reproductive features, they are taken care of. ठीक है, अब example देखो. Among the animals, for example, अभी हमने पढ़ा था genus, genus Panthera, which comprises of lion, tiger, leopard. Okay, it is put along with genus Felis. Felis एक अलग genus है जिसमें cats आते हैं. तो ठीक है, तो देखो यहाँ पे हमने Panthera genus उठाया, यहाँ पे हमने Felis genus उठाया, क्योंकि उनके अंदर कुछ कुछ similarities हैं, हमने उनको एक ही family में रख दिया. उसको हम बोल देते हैं Felidae. उसको हमने क्या बोल दिया? Felidae. So Felidae is one family. ठीक है, Felidae is what? One family. Right? अब अगर एक कोई दूसरी फैमिली होगी, जैसे फॉर एग्जाम्पल Canidae, Canidae is also one of the families. तो डेफिनेटली Felidae और Canidae के फीचर्स जब मैं कंपेयर करूंगी तो बहुत कम सिमिलैरिटीज मुझे मिलेंगी. ठीक है ना, अच्छा इसका स्क्रीन शॉट ले लो, देन आई विल मूव फॉरवर्ड. Taken? Yes, ma'am. Okay. Ma'am? Yeah, yes, Yashika. Ma'am, vegetative features means growing features. Vegetative features मतलब बेटा जैसे adventitious root है या fibrous root है, then you know flower कैसा है, symmetrical है, asymmetrical है, ये सब vegetative features होते हैं. हम लोग पढ़ेंगे सब, जब plant morpho पढ़ेंगे तब पढ़ेंगे और detail में. ठीक है, ये सब vegetative features होते हैं. Okay, now I'm moving on to the next slide. Now the next taxonomic category is order. Now order, again being a higher category, it is the assemblage of families which exhibit a few similar characteristics. अब कुछ families हमने उठा ली जिनके अंदर still कुछ characteristics हैं जो similar हैं, उनको हम एक same order में जो है वो रख देंगे. देखो, the similar characteristics are less in number as compared to different genera which are included in a family. देखो, similarities जो हैं वो कम होती जा रही हैं as we are moving, as we are climbing up the taxonomical hierarchy. तो अब देखो, plants में families होती है, Convillaceae, Solanaceae, they are included in order Polymoniales. ठीक है, पॉलीमोनियल्स जो है वो एक ऑर्डर का नाम है, एंड Convillaceae, Solanaceae ये फैमिली का नाम है. तो इन दोनों फैमिलीज में कुछ सिमिलर कैरेक्टरिस्टिक्स थी, इसलिए हमने उठा के उनको एक ऑर्डर में रख दिया और ऑर्डर का नाम दे दिया पॉलीमोनियल्स, मेनली बेस्ड ऑन देयर फ्लोरल कैरेक्टर्स. कैसे उनके फ्लोरल कैरेक्टर्स हैं? अब फ्लोरल कैरेक्टर्स देखो कितना छोटा सा फीचर है, लेकिन क्योंकि उनके अंदर कुछ सिमिलैरिटी है यहाँ पे, इसलिए हमने उन दोनों को उठा के एक ऑर्डर में रख दिया. देखो, द एनिमल ऑर्डर कार्निवोरा, द एनिमल ऑर्डर कार्निवोरा, इट इंक्लूड्स फैमिलीज लाइक Felidae एंड Canidae. Canidae में डॉग्स वगैरह आते हैं, Felidae
हमने देखा अभी कैट्स वगैरह आएंगे, कैट्स वगैरह आए हैं इसके अंदर. तो देखो अब इसके अंदर कुछ सिमिलैरिटीज मिली हमें, दोनों ऑर्गेनिजम्स बोल सकते हैं कार्निवोर्स हैं, इसलिए एक बहुत छोटी सी सिमिलैरिटी को लेके हमने एक ऑर्डर बना दिया और इस ऑर्डर का नाम क्या दे दिया, कार्निवोरा दे दिया. ठीक है, हाउएवर तुम देखोगे कैट और डॉग को तुम इजीली डिस्टिंग्विश कर सकते हो, लेकिन उनके अंदर कुछ एक छोटी सी सिमिलैरिटी है तो इसलिए हमने उसको उनको एक ऑर्डर में रख दिया, उनकी फैमिली इसको एक ऑर्डर में रख दिया और उस ऑर्डर का नाम दे दिया कार्निवोरा. नाउ आफ्टर द ऑर्डर कम्स द क्लास. क्लास इट इंक्लूड्स रिलेटेड ऑर्डर्स, राइट. जो भी कुछ ऑर्डर्स इनके अंदर थोड़ी बहुत सिमिलैरिटीज होंगी हम उनको सेम क्लास में रख देंगे. फॉर एग्जाम्पल ऑर्डर प्राइमेटा. अच्छा, ऑल दीज नेम्स दैट आई एम टेकिंग, फेलिडे, प्राइमेटा, मेमेलिया, हम लोग जब एनिमल क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे, प्लांट क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे, तब ये सब नेम्स जो है हम वापस डिस्कस करेंगे. ठीक है, वी विल बी रीडिंग इन डिटेल अबाउट द डिफरेंट फाइलम्स एंड डिफरेंट डिविजन्स इन द प्लांट किंगडम एंड एनिमल किंगडम. ओके, सो नाउ हियर एक फॉर एग्जाम्पल ऑर्डर प्राइमेटा कंप्राइजिंग मंकी, गोरिल्ला, गिबन इज प्लेस्ड इन क्लास मेमेलिया अलोंग विद कार्निवोरा दैट इंक्लूड्स एनिमल्स लाइक टाइगर, कैट, डॉग, राइट. अभी हमने यहाँ पे देखा था एक ऑर्डर है कार्निवोरा जिसके अंदर कैट, डॉग, मैंने बोला ये फैमिलीज आ रही है यहाँ पे, फेलिडे, कैनिडे, कैट्स, डॉग्स, टाइगर्स सब इसके अंदर आ रहे हैं, राइट. तो कार्निवोरा ऑर्डर उठाया और एक ऑर्डर उठाया प्राइमेटा. प्राइमेटा के अंदर क्या है, मंकी, गोरिल्ला, गिबन, और इन दोनों को उठा के हमने क्लास में रख दिया और उस क्लास को बोल दिया मेमेलिया. क्लास मेमेलिया का कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है प्रेजेंस ऑफ मेमोरी ग्लैंड्स. ओके, प्रेजेंस ऑफ मेमोरी ग्लैंड्स. तो हमने कुछ सिमिलर कैरेक्टर देखा, उसके बेसिस पे दोनों ऑर्डर्स को उठाया, ऑर्डर प्राइमेटा को उठाया, ऑर्डर कार्निवोरा को उठाया और एक कॉमन क्लास में पटक दिया. इस क्लास का नाम हमने क्या बोल दिया, दिस क्लास इज मेमेलिया. ओके, देन आफ्टर द क्लास द नेक्स्ट टैक्सोनॉमिक कैटेगरी इज द फाइलम. The classes comprising animals like fishes, amphibians, reptiles, birds, along with mammals constitute the next higher category called phylum. So basically ये सब क्या है, ये सब different classes हैं बेटा. ठीक है, हम लोग पढ़ेंगे different classes of vertebrates. तो ये सब जो classes हैं ये सब मिलके कहाँ आ गई, एक phylum के अंदर आ गई, right. In case of plants, classes with few similar characteristics they are assigned to a higher category called division. Plants के अंदर हम लोग phylum word ना use करके हम लोग division word use कर देते हैं. ठीक है, प्लांट किंगडम के अंदर भी हम क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे, फर्दर क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे, थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, तो वो सब क्या है प्लांट किंगडम के अंदर फर्दर डिविजन्स हैं या फर्दर फाइलम्स हैं. अगर फाइलम टर्म हम लोग नहीं यूज करेंगे प्लांट्स के लिए, हम लोग डिविजन्स यूज करेंगे. तो दे आर दी फर्दर डिविजन्स विच आर प्रेजेंट इन दी प्लांट किंगडम, थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म्स, एंजियोस्पर्म्स, हम लोग सब पढ़ने वाले हैं बाद में. ठीक है, एंड सिमिलरली ऐसे ही हमने क्या करा, जो एनिमल्स में है, एनिमल्स में डिफरेंट क्लासेस हैं, फिशेस, एम्फीबियंस, रेप्टाइल्स, बर्ड्स, मैमल्स, उन सबको उठा के हमने एक फाइलम के अंदर ग्रुप कर दिया. ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, देन आई विल बी डिस्कसिंग द लास्ट टैक्सोनॉमिक कैटेगरी. डन मैम. या मैम, व्हाट इज गिबन? बेटा गिबन, इट विल बी बेटर अगर तुम इमेज देखो, मैं गिबन एक्सप्लेन नहीं कर पाऊंगी तुम्हें. इट इज लाइक, इट लुक्स वेरी सिमिलर. हाँ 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 हाँ, इट इज सिमिलर टू दैट. मंकी, गोरिल्ला, गिबन, ये सब एक जैसे ही, मतलब ऑलमोस्ट सिमिलर से दिखते हैं. ओके, शुड आई मूव ऑन? स्क्रीनशॉट्स टेकन? यस मैम. ओके, यस मैम. ओके, नेक्स्ट एक मिनट. ओके, नाउ द लास्ट टैक्सोनॉमिक कैटेगरी और द हाईएस्ट टैक्सोनॉमिक कैटेगरी इज किंगडम. ऑल एनिमल्स बिलोंगिंग टू डिफरेंट फाइला दे आर असाइंड टू द हाईएस्ट कैटेगरी
called kingdom Animalia in the classification of animals, and the kingdom Plantae on the other hand is distinct and comprises of all the plants from various division. देखो हम लोग five kingdom classification पढ़ने वाले हैं कि कैसे सारे organisms को पांच kingdom में जो है वो divide कर दिया है. उसी में हम लोग kingdom Plantae भी पढ़ेंगे, kingdom Plantae and kingdom Animalia. ठीक है, और भी पढ़ेंगे मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंगाई, ये सारे किंगडम्स भी पढ़ेंगे, और किंगडम प्लांटे भी पढ़ेंगे, किंगडम एनिमेलिया भी पढ़ेंगे. फिर हम इनके अंदर जो है वो फर्दर किंगडम्स के अंदर क्या आता है, किंगडम्स के अंदर डिविजन आएगा. तो प्लांट्स के अंदर अभी जैसे मैंने नाम लिया, थैलोफाइटा पढ़ेंगे, ब्रायोफाइटा पढ़ेंगे, ये सब आ जाएगा. ठीक है, और एनिमल्स के अंदर हम लोग डिफरेंट फाइलम्स पढ़ेंगे, फाइलम पोरीफेरा, फाइलम सीलेंट्रेटा, फाइलम टीनोफोरा, प्लैटी हेलमिंथीज, एस्की हेलमिंथीज, ऐसे बहुत सारे फाइलम्स जो हैं वो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं. ठीक है, सो बेसिकली किंगडम क्या है, किंगडम इज द हाईएस्ट कैटेगरी. किंगडम प्लांटे हो गया, किंगडम एनिमेलिया. अब बाकी सारी स्टोरीज जो है, बाकी सारी चीजें जो है वो इनके अंदर जो है वो चलेंगी. हमने टैक्सोनॉमिक हायरार्की में भी देखा था किंगडम को सबसे ऊपर रखा था. ठीक है, अब देखो किंगडम कितना ज्यादा ब्रॉड टर्म हो गया, सो डेफिनेटली यहाँ पे जो सिमिलैरिटीज है वो कम हो जाएगी. इसीलिए मैंने जब ये टॉपिक स्टार्ट किया था टैक्सोनॉमिक कैटेगरी, तो उसमें मैंने हायरार्की में तुम्हें बता दिया था कि जैसे हम स्पीशीज से ऊपर जा रहे हैं टुवर्ड्स द किंगडम, सिमिलैरिटीज जो है वो डिक्रीज हो रही हैं. राइट, नाउ देखो देयर आर फ्यू एग्जांपल्स. जैसे मैन का बायोलॉजिकल नेम क्या है, होमो सेपियंस. होमो इज द जीनस, फैमिली होमिनिडे, ऑर्डर प्राइमेटा, क्लास मेमेलिया, फाइलम और डिविजन कॉर्डेटा. सब हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे. हाउस फ्लाई का बायोलॉजिकल नेम मस्का डोमेस्टिका, जीनस मस्का, फैमिली मस्किडे, डिप्टेरा इज द ऑर्डर, इंसेक्ट क्लास है, फाइलम क्या है, आर्थ्रोपोडा. फाइलम के ऊपर भी किंगडम में जाओगे तो ये क्या है, किंगडम एनिमेलिया. ये दोनों किंगडम एनिमेलिया में आ रहे हैं. मैंगो मैंजीफेरा इंडिका, वीट ट्रिटिकम एस्टिविम. राइट, तो ऐसे यहाँ पे दिया हुआ है किसका इसका जीनस मैंजीफेरा है. एनाकार्डियेसी इज द फैमिली, ऑर्डर इज सैपिंडेल्स, क्लास इज डाइकोटिलिडने, एंड फाइलम और डिविजन इज एंजियोस्पर्मे. किंगडम पे तुम चले जाओगे तो यहाँ पे जो किंगडम है वो क्या आ गया, किंगडम प्लांटे. सिमिलरली वीट भी कौन से किंगडम में आएगा, किंगडम प्लांटे. तो देखो क्लासिफिकेशन जो है वो सिंगल स्टेप प्रोसीजर नहीं है, हमने एक प्रॉपर हायरार्की फॉलो करी है. वीट को क्लासिफाई हमने किस तरीके से किया है, उसका जीनस बताया, उसका फैमिली बताया, उसका ऑर्डर बताया, उसका क्लास बताया है, उसका फाइलम बताया, और फिर किंगडम बताया है. ओके, सो क्लासिफिकेशन इज अ मल्टी स्टेप प्रोसीजर. अब ये वाली जो टेबल है, this can be asked in your exam. This table has been taken from NCERT only. ठीक है, एक भी example out of NCERT नहीं है. तो exams में ये वाले जो examples हैं, चार examples, ये तुम लोगों को by heart करने हैं. You need to remember the biological names, their genus, family, order, सब कुछ learn करना है. यहाँ से question easily बन के आ सकता है. ठीक है, yes, any doubts? No, ma'am. Okay, take a screenshot, beta. Taken? Yes, ma'am. Yes, okay. So, ab next jo part hai hamara chapter ka, that is taxonomic aids, which is the last part of the chapter, जो हम कल के lecture में start करेंगे. ठीक है, so taxonomic aids बहुत ही छोटा chapter है. अभी सब लोगों को NCERT का access है, right? NCERT easily online भी available होती है, available है, तो तुम लोग online जो है ये chapter पढ़ सकते हो आराम से.
ठीक है. टुमारो वी विल फिनिश दिस चैप्टर. टैक्सोनॉमिक एड्स जो है बहुत छोटा पार्ट है, हार्डली 15-20 मिनट्स इट विल टेक अस टू फिनिश द चैप्टर. आफ्टर दैट आई विल बी डिस्कसिंग अ फ्यू क्वेश्चंस. हम लोग कुछ एमसीक्यूज सॉल्व करेंगे एंड कुछ इंपॉर्टेंट थ्योरी क्वेश्चंस आई विल बी डिस्कसिंग. तो बेटर होगा तुम कल ये चैप्टर पढ़कर आओ. जहां तक हमने आज कंप्लीट कर लिया है वहां तक ये चैप्टर पढ़ लो. कैन यू डू दैट फॉर मी? यस मैम. ओके गुड. यस मैम. सो एनसीईआरटी इज इजीली अवेलेबल ऑनलाइन. ऑनलाइन जाओ, चैप्टर का नाम गूगल करो, एनसीईआरटी ओपन हो जाएगी. आज जितना पढ़ाया है उतना पढ़ो. टुमारो वी विल बी डिस्कसिंग सम वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस फ्रॉम दिस चैप्टर. ओके. यस मैम. ओके गाइस, सो स्क्रीनशॉट इज टेकन. नाउ लेट्स एंड द लेक्चर. यस मैम. ओके चलो, बाय गाइस. थैंक यू मैम. ओके बाय बाय. बाय, टेक केयर.